दोस्तों फ्लिपकार्ट 10 मिनट डिलीवरी से मंगाया हेनको वॉशिंग पाउडर फॉर वॉशिंग मशीन्स। आपने देख लिया। एमआरपी पर नज़र डालिए 600 रुपये। आप स्क्रीनशॉट पर नज़र डालिए 43% डिस्काउंट। जी हाँ, 337 रुपये का 43% डिस्काउंट पर। यही नहीं, एरियल का वॉशिंग मशीन का पाउडर 4 किलो का पैक, ये बाय द वे 2 किलो है हेनको, उस पर एरियल पर 53% डिस्काउंट है। दोबारा स्क्रीनशॉट रेफर करिए। धमाकेदार डिस्काउंट, 10 मिनट में सामान घर आ जाता है 9 रुपये एक्स्ट्रा देकर। 150 रुपये से ऊपर की परचेज पर। वीडियो के साथ बने रहिए, चैनल से नहीं जुड़े सब्सक्राइब करिए। तो ये हेनकोमेटिक है फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन्स के लिए। 600 MRP, 337 बाइंग प्राइस। परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में। जून 2025 की बात कर रहे हैं। एरियल के वॉशिंग मशीन डिटर्जेंट पर भी नज़र डालिएगा, स्क्रीनशॉट रेफर करिए। परचेज लिंक इसका भी डिस्क्रिप्शन में। 53% डिस्काउंट। यहाँ आधी कीमत पर ऐसी डील्स मिलना मुश्किल रहता है। ट्राई ज़रूर करिएगा। प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट डील्स शानदार हैं। वीडियो पसंद आया लाइक और शेयर करें, चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।